करूं। हाँ भाई, क्या लोड किया हुआ है इसमें? जल्दी बता, क्या है इसमें? साहब जी, ये गाड़ी मैं आप ही के पास लेके आ रहा था। पता है क्या है इस गाड़ी में? आए दिखाता हूँ आपको। साहब जी, दुनिया की नजर में मेरा मालिक इन पेटियों के अंदर सेब भर के ले जाता है, लेकिन मुझे आज पता चला कि असल मामला तो ये है। ओ तेरी, सोना। यही सोना पकड़वाने के लिए ना मैं आपके पास ले आया हूँ। मैंने सोचा सरकार का हक है इस पे। शाबाश, तुमने सरकार की मदद की है। सरकार तुम्हें इसमें से 10% इनाम दे। मैं दुआ करता हूँ जो बंदा इस वीडियो को दिल से शेयर करे, अल्लाह पाक उसकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमाए और अल्लाह पाक उसको अपने घर की और अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की बाबरकत हाजिरी नसीब फरमाए। आमीन। इस्लामिक वीडियो को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया करें। वाह, हाँ, गाड़ी साइड पे लगाओ, चलो। कोई जिए या भले मरे, 10.5 खरे।